क्या नाम है आपका? अमन शर्मा। अमन शर्मा। आप आए थे 19 तारीख दूसरे महीने 2022 में आए थे ना? आपको इब्राहिम जी लेके आए थे, ठीक है? जावेद जी भी साथ में थे। अच्छा, आपको लगभग कितने साल से खांसी था, एलर्जी कफ था? 8-10 साल से हो रहा 8-10 साल से आपको था, यानी आपकी एज लगभग 23 साल उम्र है। मतलब ठंडा खा नहीं पाते थे है। आप? ठंडा नहीं खा पा थोड़ा भी ठंडा कुछ खाए तो क्या होता था? खांसी रहा, आती खांसी थी। आने लगी। अच्छा, अभी आपने सामी का सप्लीमेंट जो खाया है वो 1 महीना खाया है, एक बराबर है ना? इससे पहले ही बहुत दवा किया होगा आपने। नहीं, वो तो है। तो अभी 1 महीना सप्लीमेंट जो आपने सामी का खाया है, आपको कितना % आराम लगा? 80% तो आराम है। अभी ठंडा वंडा एकदम खाते हो? आराम से खाता हूँ। आराम से खा लेते हो? अभी ऐसा जो एलर्जी नहीं, कफ जो अभी होता था, एलर्जी, खांसी, उसको ठंडे से कुछ भी एलर्जी अब नहीं हो रही, अब खा रहे हो बढ़िया से, अच्छे आराम से? से। 80% आपको आराम है ना? हाँ। ठीक है, यानी आपका अभी भी ट्रीटमेंट अभी चालू है। ओके, थैंक यू।